नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो एडिटोरियल कंपाइलेशन फॉर मेंस का पार्ट है। आप पेपर वाइज और टॉपिक वाइज एडिटोरियल के आर्टिकल्स की वीडियोस को देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कोर्सेज के बारे में। आप video.onlyis.in पर जाके, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ये सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। पॉलिटिकल साइंस कोर्स, करंट अफेयर टेस्ट सीरीज, मेंस बूस्टर प्रोग्राम। और अगर आपको कोई डाउट हो इन कोर्सेज से संबंधित तो आप अपना डाउट सेंड कर सकते हो onlyissales@gmail.com पर। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल साउथ पैसिफिक ओशन में चाइना की बढ़ती डोमिनेंस के बारे में है। आप जीएस पेपर 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। देखो, इंडियन सब कॉन्टिनेंट और इंडियन ओशन में परंपरागत रूप से इंडिया का दबदबा रहा है, लेकिन पिछले कुछ समय में चाइना अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की सहायता से इंडिया के वर्चस्व को चैलेंज करने की कोशिश कर रहा है। नेपाल में देख लीजिए, नेपाल के साथ किस प्रकार से अपने संबंधों को मजबूत बनाया जा रहा है चाइना के द्वारा। चाइना की जो रेलवे है वो तिब्बत से लुम्बिनी में जल्द ही पहुंच सकती है। श्रीलंका में हम्बनतोता पोर्ट डेवलप किया गया चाइना के द्वारा। चाइना ने श्रीलंका के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन किया। मालदीव के साथ चाइना के रिलेशंस की आप बात कर लीजिए। मालदीव के साथ इंडिया के रिलेशंस फिलहाल अच्छे नहीं हैं, और जिसका एक मुख्य रीजन चाइना ही है। पाकिस्तान के बारे में तो आपको पता है, पाकिस्तान के लीडर्स बड़ी बड़ी बातें करते हैं। चाइना के साथ उनके रिलेशंस शहद से मीठे हैं, हिमालय से ऊंचे हैं। बार बार चाइना मदद करता है पाकिस्तान की इंडिया के अगेंस्ट। ग्वादार पोर्ट भी डेवलप किया जा रहा है चाइना के द्वारा पाकिस्तान में, और चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर भी डेवलप किया जा रहा है। ये सब चीज़ें इस ओर इशारा करती हैं कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में चाइना इंडिया के वर्चस्व को चैलेंज करना चाहता है, और इंडियन ओशन में भी चाइना की जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। लेकिन देखो, एक इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह आती है, सिर्फ इंडिया ही चाइना की इस प्रकार की गतिविधियों से परेशान नहीं है, इवन ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड भी। साउथ पैसिफिक ओशन, देखो ये जो रीजन है, यहां पे ये छोटे छोटे आइलैंड्स हैं। परंपरागत रूप से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का दबदबा रहा है, लेकिन अब इस दबदबे को चैलेंज करने की कोशिश की जा रही है चाइना के द्वारा। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, यहां पे एक छोटा सा आइलैंड है वानाअतू। मुश्किल से 2,50,000 लोग यहां पर रहते हैं, लेकिन इस छोटे से आइलैंड का EEZ मतलब एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन काफी बड़ा है। आपको पता है, किसी देश के कोस्ट से 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया होता है वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आता है। तो इस छोटे से आइलैंड पर, वानाअतू पर, चाइना मिलिट्री बेस को इस्टेब्लिश करना चाहता है। चाइना का साफ तौर पे मानना यह है कि देखो, हम अब सुपर पावर बनने के रास्ते पर हैं, और अपने इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करने के लिए हम वर्ल्ड के विभिन्न हिस्सों में मिलिट्री फैसिलिटीज इस्टेब्लिश करना चाहते हैं। जैसे आपको याद होगा, कुछ दिनों पहले ही जिबूती में चाइना ने अपना फर्स्ट मिलिट्री बेस इस्टेब्लिश किया था। इस मामले में चाइना की स्ट्रेटजी बहुत ही ज़्यादा सिस्टमेटिक रही है। जब नई शताब्दी स्टार्ट हुई, यानी 2000 के बाद 2001, 2002, उन सालों में चाइना की स्ट्रेटजी ये थी कि चाइना का जो फार वेस्ट या फिर दूसरा एरिया जहां पे फिलहाल कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है, चाइना के उस पेरिफेरल एरिया को डेवलप किया जाए, वहां पे कनेक्टिविटी को इंक्रीज किया जाए। उसके बाद 2007, 2008, 2009, 2010 इन सालों में चाइना का फोकस ये रहा कि चाइना के आस पड़ोस के देशों के साथ कनेक्टिविटी को इंक्रीज किया जाए। और जैसे जैसे समय आगे बढ़ता है, 2012 में, 2013 में चाइना का मकसद ये था कि जिस प्रकार से चाइना की इकोनॉमी है सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी पूरे वर्ल्ड में, उसी हिसाब से चाइना की नेवल पावर भी होनी चाहिए। और इन सब एक्टिविटीज को नाम दे दिया गया चाइना के फिलहाल राष्ट्रपति शी चिनफिंग के द्वारा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। तो चाइना काफी सिस्टमेटिक ढंग से अपनी नेवल पावर को इंक्रीज कर रहा है और वर्ल्ड के विभिन्न हिस्सों में मिलिट्री बेसिस इस्टेब्लिश कर रहा है। तो एसेंस आप निकाल सकते हो, जिस प्रकार से इंडिया चिंतित है चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से, उसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड भी चिंतित हैं चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो सभी पावर्स, जब यूएसए सुपर पावर बनने के रास्ते पर था तो यूएसए ने भी वर्ल्ड के विभिन्न हिस्सों में अपनी मिलिट्री फैसिलिटीज इस्टेब्लिश की थी, और यूके जब सुपर पावर बनने के रास्ते पर था तो यूके ने भी ऐसा ही किया था। तो चाइना अपने हिसाब से सब कुछ सही कर रहा है, लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को देखना होगा, ये इंडिया को देखना होगा कि चाइना की जो बढ़ती डोमिनेंस है उसके क्या कंसिक्वेंसेस निकल के आएंगे, और उन कंसिक्वेंसेस से निपटने के लिए अभी से फोकस करना होगा ऑस्ट्रेलिया को, न्यूजीलैंड को और इंडिया को भी। लेकिन इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के एक्शंस देख के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अगेंस्ट ऐसा लगता है
कि इंडिया, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो है। जैसे देखो, चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव स्टार्ट हुआ था 2013 में। उसके बाद इंडिया पूरी तरह से चुप रहा इस प्रोजेक्ट के ऊपर और 2017 में इंडिया का फाइनली जवाब आया और इंडिया ने विरोध किया। इंडिया ने कहा कि हमारे कंसर्न्स हैं चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव प्रोजेक्ट से। उसी प्रकार से न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया भी पूरी तरह से चुप रहे, लेकिन हाल ही में न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया ने आवाज़ उठाई। न्यूजीलैंड के द्वारा बोला गया कि चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है वो साउथ पैसिफिक रीजन में रीजनल ऑर्डर को डिस्ट्रॉय करता है। ऑस्ट्रेलिया के फॉरेन मिनिस्टर के द्वारा भी बोला गया कि साउथ पैसिफिक आइलैंड स्टेट्स जो हैं वो अपनी सॉवरेनिटी को रिटेन करें। ये बात देखो इसलिए बोली गई क्योंकि चाइना का एड देने का जो मॉडल है बहुत ज़्यादा हार्मफुल है दूसरे देशों की इकोनॉमीज के लिए। फॉर एग्जांपल, श्रीलंका का आप केस स्टडी ले सकते हैं। श्रीलंका ने काफ़ी सारा लोन लिया चाइना से, उसके बाद उस लोन के इंटरेस्ट को चुकाने के लिए फिर से लोन लेना पड़ा चाइना से। तो एक प्रकार से डेट ट्रैप में फंस गया था श्रीलंका चाइना के, और बाद में हम्बनतोता पोर्ट के जो राइट्स है वो चाइना को देने पड़े थे। पाकिस्तान भी आज इसी सिचुएशन से गुजर रहा है। पाकिस्तान भी चाइना के डेट ट्रैप में फंसता जा रहा है। उसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड नहीं चाहते कि साउथ पैसिफिक ओशन के छोटे छोटे जो आइलैंड्स हैं वो भी चाइना के डेट ट्रैप में फंस जाएं और पूरी तरह से चाइना पे डिपेंडेंट हो जाएं। इसीलिए ऑस्ट्रेलिया का कहना है कि साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड्स की जो इकोनॉमी है वो सस्टेनेबल होनी चाहिए, अनसस्टेनेबल नहीं होनी चाहिए। अभी कुछ समय पहले चाइना की कंपनी हुआई के द्वारा कोशिश की जा रही थी कि ऑस्ट्रेलिया, सोलोमन आइलैंड्स और पपुआ न्यू गिनी को जोड़ा जाए अंडर सी केबल से, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने चाइना की कंपनी के इस प्रोजेक्ट को बीच में ही रोक दिया। चाइना ने कहा हम इस्टेब्लिश करेंगे ये अंडर सी केबल और पूरी जो कॉस्ट है $100 मिलियन की वो हम वहन करेंगे। यानी ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल नहीं चाहता कि चाइना की कंपनीज यहाँ पर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करें। इसके अलावा साउथ पैसिफिक ओशन में चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को काउंटर करने के लिए ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा और भी काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए जा रही हैं। जैसे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा ये बोला गया कि साउथ पैसिफिक ओशन के जो आइलैंड नेशंस हैं उनको और ज़्यादा इकोनॉमिक एड दी जाएगी ताकि लालच में आके साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड्स चाइना के चुंगल में ना फंस जाएं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड सितंबर में एक जो समिट ऑर्गेनाइज होगा साउथ पैसिफिक आइलैंड्स के साथ, वहाँ पर एक सिक्योरिटी पैक्ट भी साइन किया जाएगा। ये समिट ऑर्गेनाइज होगा नाउरू में सितंबर में, वहाँ पर एक सिक्योरिटी पैक्ट साइन किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा साउथ पैसिफिक आइलैंड नेशंस के साथ। और सबसे लास्ट में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड इस पूरे साउथ पैसिफिक ओशन में अपनी जो सर्विलेंस कैपेबिलिटीज़ हैं उसको भी इन्हेंस करेंगे ताकि ये देखने के लिए कि चाइना की सबमरीन्स तो नहीं आ रही है इस रीजन में, मतलब चाइना की जो नेवी है किस प्रकार से अपनी स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर रही है, इन सबको मॉनिटर करने के लिए चाइना और न्यूजीलैंड अपनी सर्विलेंस कैपेबिलिटी को इन्हेंस करेंगे। अंत में कहा जाता है, देखो चाइना आसानी से छोड़ने वाला नहीं है। चाइना के द्वारा एक बार फिर से कोशिश की जाएगी। नवंबर में जब एपेक का समिट ऑर्गेनाइज होगा तो उस समिट के साथ ही चाइना के राष्ट्रपति शी चिनफिंग का एक समिट ऑर्गेनाइज होगा पपुआ न्यू गिनी में साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड नेशंस के साथ। इस समिट में पूरी कोशिश की जाएगी चाइना के राष्ट्रपति शी चिनफिंग के द्वारा किसी न किसी प्रकार से साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड नेशंस को अट्रैक्ट किया जाए, रिझाया जाए, उनको मदद देके या फिर किसी और चीज़ का आश्वासन देके, ताकि साउथ पैसिफिक ओशन में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का जो वर्चस्व है उसे खत्म किया जाए। अब देखो इंडिया का एंगल आता है लास्ट में। 4 साल पहले 2014 में साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड नेशंस के साथ इंडिया का एक समिट ऑर्गेनाइज हुआ था फिजी में, और उसी समय चाइना का भी साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड नेशंस के साथ समिट ऑर्गेनाइज हुआ था फिजी में। अब देखो इस समिट को ऑर्गेनाइज हुए 4 साल हो चुके हैं। इंडिया का जो संबंध है साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड नेशंस के साथ वो आगे नहीं बढ़ पाए हैं। मतलब 4 साल पहले जैसी रिलेशनशिप थी आज भी वैसी ही रिलेशनशिप है, लेकिन चाइना ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। चाइना ने अपने जो रिलेशंस हैं काफ़ी ज़्यादा मजबूत कर लिए हैं साउथ पैसिफिक ओशन के आइलैंड नेशंस के साथ। उसका एक रीज़न भी है, देखो इंडिया के पास रिसोर्सेज की कमी है। आर्टिकल में यही कहा जाता है कि अगर साउथ पैसिफिक ओशन में चाइना को काउंटर करना है तो इंडिया अकेला काउंटर नहीं कर सकता। वैसे इंडिया का वो रीज़न भी नहीं है, लेकिन इंडिया यूएस के साथ मिलके, ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलके, फ्रांस के साथ मिलके, इंडोनेशिया के साथ मिलके, जापान, न्यूजीलैंड के साथ मिलके चाइना को काउंटर कर सकता है साउथ पैसिफिक ओशन में। तो लाइक माइंडेड कंट्रीज एक साथ आ सकती हैं और चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का मुकाबला किया जा सकता है साउथ पैसिफिक ओशन में। साउथ पैसिफिक ओशन लास्ट में एक बार फिर से हम देख लेते हैं।
पूरे आर्टिकल में हमने बात की साउथ पैसिफिक ओशन की। यहाँ पे ये छोटे छोटे जो आइलैंड्स हैं, वनातू, फिजी, सोलोमन आइलैंड्स, तो इस रीजन की बात की हमने पूरे आर्टिकल में। यहाँ पर व्हाट्सएप की लड़ाई चल रही है चाइना और दूसरे कंट्रीज के बीच, खास करके ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। क्वेश्चन देख लेते हैं जो आपको अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन ये है जो आपको 250 वर्ड्स में अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन में बोला गया है चाइना ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की डोमिनेंस को चैलेंज कर रहा है साउथ पैसिफिक ओशन में, उसी प्रकार से जैसे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इंडिया की डोमिनेंस को चैलेंज किया जा रहा है चाइना के द्वारा। तो इंडिया अपने इंपैक्ट को इंक्रीज करने के लिए स्ट्रेटेजिक कोलैबोरेशंस को इन्हेंस कर सकता है। इस स्टेटमेंट पे आपको कमेंट करना है 250 वर्ड्स में। चलते हैं आगे। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। थैंक यू वेरी मच फॉर डिस्कशन।